क्या ब्रांडी खांसी और जुकाम को ठीक करती है? सर्दियों का मौसम जल्द आने वाला है। इस मौसम में लोगों को खांसी जुकाम की समस्या रहती है। इससे छुटकारा पाने के लिए लोग घरेलू नुस्खे अपनाते हैं। ऐसे ही एक घरेलू नुस्खा है रम या ब्रांडी का सेवन। क्या ब्रांडी खांसी और जुकाम को ठीक करती है? विज्ञान ये मानता है कि अल्कोहल से गर्मी मिलती है। ब्रांडी में मजबूत एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। इससे गले में दर्द कम होता है और बलगम की सफाई होती है। लेकिन ज्यादा मात्रा में अल्कोहल का सेवन नुकसानदायक है। इससे शरीर की इम्यूनिटी कमजोर होती है। ऐसी ज्ञान की वीडियो के लिए हमें फॉलो